Hello friends and my dear students, welcome you all in Saraswat International Academy again. Okay, so in previous video or in we can say that in previous lecture we completed many sums in your exercise 5.2. okay, exercise 5.2 ke bahut sare sums hum log ne complete kiye hai. Now moving to the next sum, that is 11th one. Okay guys, so you just see guys, in that 11th number sum, in this 11th number sum, you just see which term of the AP. AP is given, right? AP आप लोग को given है. तो AP की कौन सी term? ऐसा statement बोल रहा है. बराबर के which term of the AP? AP is 3, 15, 27, 39 will be 132 more than to its 54th number term. समझ में आ रहा है क्या बोल रहे हैं? के which term? Suppose let it be and term. And term of the AP. Suppose के I don't know, we don't know के कौन सी नंबर की टर्म है. बराबर, तो हम लोग क्या करेंगे, which term of the AP, मतलब के कौन से पर्टिकुलर टर्म है जो AP की वो 132 more than to its 54th term. And term of the AP will be 132 more than to its 54th number term. Right now we don't know by which term of the APs will be, means 132 more than to its 54th term. So let it be and term, means wo and term hogi jo 132 more than to its 54th term. Okay, so guys you just see, main yahan pe first of all to AP likh deta hun ke here we have AP like 3, 15, then 27, then 39 and so on. ओके, हमारे पास गाइज ये एपी ऑलरेडी अवेलेबल है. सो वी कैन इजीली फाइंड द वैल्यू ऑफ ए. वैल्यू ऑफ ए इट्स 3. व्हाट इज द वैल्यू ऑफ डी? इट्स 15 माइनस 3, सो इट्स 12 गाइज. ओके, सो हियर ए इज 3, डी इट्स 12. एपी अवेलेबल है, दैट्स व्हाई वी कैन इजीली फाइंड द वैल्यू ऑफ ए एंड डी. ओके, सो नाउ मूविंग टू द मेन सेंटेंस गाइज. मूविंग टू द मेन सेंटेंस, सेंटेंस इज व्हाट? व्हिच टर्म, मींस के वी कैन से दैट एंड टर्म of an AP will be 132 more than to its 54th term. Okay guys, iska hi meaning samajhna hai ke and term means we can say that an, okay, will be, means of an AP will be means equal. Aap log is, will, जो भी लिखा हो उसके जगह पे इक्वल लिखो. 132 मोर देन मीन्स प्लस 132. किससे 132 ज्यादा है? तो भाई 54th नंबर टर्म. सो ओवर हियर ए 54, राइट? सो विच टर्म ऑफ एन एपी इज 132 मोर देन टू इट्स 54th टर्म? ये इक्वेशन फॉर्म हो रहा है गाइज. ओके, सो नाउ यू नो द फॉर्मूला फॉर दिस एन. इट्स ए प्लस एन माइनस 1 इंटू डी, राइट? For the formula means an का formula क्या होगा? a plus n minus 1 into d. What is a 54? तो उसकी जगह पे हम लोग क्या डाल सकते हैं? a plus 53 d plus 132, right guys? कैसे लिखते हैं वो क्लियर हुआ? Now you just see बीच में equal sign है, so a and a both cancel because ap तो एक ही है, एक ही ap के लिए बात हो रही है. It means के दोनों में first term तो same ही होगी. बराबर, तो a and a both cancel, right? So remaining is what? Over here n minus 1 into d is equal to 53 d plus 132, right? So you just place or put the value of d into the equation, so you will get the n, means which term, कौन सी term? तो वो n ही term है जो हम लोग को चाहिए. बराबर, so over here you just see this side, n minus 1 d as it is, okay? N minus 1 d as it is, then 53 d plus 132. Okay, so here n minus 1 as it is, what is the value of d guys? D ke value aap log ne kya find kari hui hai? 12. So just put the value of 12 into the equation, right? So now then after what? 53 into 12 plus 132. Okay, so therefore n minus 1 is remaining, 12 as it is, 53 12 करें तो 636,
प्लस 132, ओके, सो देयरफॉर एन माइनस वन एज इट इज 12, 636 प्लस 132 करें तो कितना मिलेगा, इट्स 768, ओके गाइस, 768, राइट, सो देयरफॉर नाउ मूविंग टू नेक्स्ट, एन माइनस वन इज इक्वल टू 768 अपॉन 12, सो देयरफॉर व्हाट, एन माइनस वन इज इक्वल टू कितना बचेगा 768 अपॉन 12, तो इट्स 64 गाइस, ओके, तो इज इक्वल टू 64, सो देयरफॉर अगर ये माइनस वन को ये साइड शिफ्ट करे, मीन्स दिस माइनस वन शिफ्टेड टुवर्ड्स द राइट हैंड साइड, सो व्हाट विल वी गेट, 64 प्लस 1, सो एन इज इक्वल टू 65, मीन्स कौन से नंबर की टर्म, विच टर्म, ओके, कौन सी टर्म जो है दैट इज और विल बी 132 मोर देन टू इट्स 54th टर्म, तो बाय 65 नंबर टर्म, ओके, सो यहां पे स्टेटमेंट लिख दो गाइस, ओके, 65th टर्म इज 132 मोर देन टू इट्स 54th टर्म, ओके, तो आप लोग गाइस 65 नंबर की टर्म फाइंड करना है, तो आप लोग फाइंड कर सकते हो बराबर, बट हम लोग यहाँ पे ही छोड़ रहे हैं कि भाई कौन सी टर्म जो थी, तो 65 नंबर टर्म, ओके, दैट इज दी, इट विल बी 132 मोर देन टू इट्स व्हाट वी कैन से दैट 54th नंबर टर्म, ओके, सो इज दिस क्लियर ऑल ऑफ यू, सम कैसे हो रहा है, ऑल ऑफ यू क्लियर ना, चलो नाउ मूविंग टू नेक्स्ट सम, ओके, सो मूविंग टू 12th नंबर सम, ओके, हियर वी हैव टू APs, 12th नंबर सम हैविंग टू APs गाइस, यू जस्ट सी टू APs, लाइक टू APs, ओके, टू APs हैव द सेम कॉमन डिफरेंस, हैव द सेम कॉमन डिफरेंस, ओके, टू APs हैव द सेम कॉमन डिफरेंस, ओके, मतलब क्या आप लोग के पास यहाँ पे दो AP अवेलेबल है, दोनों के पास कॉमन डिफरेंस जो है वो सेम है, ओके, नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट, द डिफरेंस बिटवीन, द डिफरेंस बिटवीन देयर 100 टर्म, मतलब दोनों जो AP की 100 नंबर की टर्म है उन दोनों का डिफरेंस जो है इट्स 100, ओके, नाउ व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन, व्हाट वी हैव टू फाइंड, मींस वी हैव टू फाइंड द डिफरेंस, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन देयर 1000th टर्म, मतलब उन लोग की जो 1000th टर्म होगी उन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना होगा, ओके, इट्स वेरी सिंपल गाइस, यू जस्ट सी, जस्ट वन मिनट, ओके, यू जस्ट सी गाइस के हियर द टू APs हैव द सेम कॉमन डिफरेंस, राइट, दोनों जो AP है उसके पास कॉमन डिफरेंस जो है वो सेम है, द डिफरेंस बिटवीन देयर 100 टर्म इज गिवन, द डिफरेंस बिटवीन देयर 100 नंबर टर्म, मीन्स दोनों की जो 100 नंबर की टर्म है उन दोनों का जो डिफरेंस है दैट इज द 100, ओके, सो नाउ व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन दैट 1000th टर्म, लिसन गाइस, सी, suppose we will consider that we have AP1, okay, and the second side we have AP2, okay, AP number 1 AP number 2 we have two APs, okay, AP1 AP2, and both the APs having first term, okay, like first term, suppose first AP having the first term that is A1, so this is your first term, सेकेंड AP हैविंग द फर्स्ट टर्म दैट इज A2, इन दिस केस हम लोग गाइस कंसिडर कर रहे हैं कि भाई फर्स्ट टर्म जो है AP1 में A1 होगी और AP2 में A2 होगी, बिकॉज हम लोग को यहाँ पे मालूम ही नहीं है कि एक्चुअली AP क्या है, मीन्स AP गिवन ही नहीं है, ओके, सो A1 इज योर फर्स्ट टर्म एंड दिस साइड A2 इज योर फर्स्ट टर्म, राइट, नाउ देखो बोथ द APs हैव द सेम कॉमन डिफरेंस, मीन्स डिफरेंस
कॉमन डिफरेंस सीडी लिख देता हूं, सीडी शॉर्ट फॉर्म, ओके, इट्स कॉमन डिफरेंस, और इसके अंदर भी सीडी, ओके। सो एपी के लिए, फर्स्ट एपी, सेकंड एपी के लिए मैंने कुछ ना कुछ अज्यूम कर लिया, लाइक फर्स्ट टर्म हैविंग, फर्स्ट टर्म इज ए वन, कॉमन डिफरेंस इज डी, दिस साइड फर्स्ट टर्म इज ए टू, कॉमन डिफरेंस इज डी, ओके। नाउ देखो, अभी मेन चीज जो है मैं यहां पे लिख देता हूं, जैसे कि डिफरेंस, लाइक डिफरेंस यहां पे इन लोग ने गिवन कुछ लिखा है कि लाइक डिफरेंस बिटवीन देयर 100th नंबर टर्म इज 100, ओके, दोनों में जो 100 नंबर की टर्म है, इन दोनों का जो डिफरेंस है दैट इज द 100, ओके गाइस। सो हम लोग एक काम करते हैं, यहां पे 100 नंबर की टर्म फाइंड कर लेते हैं, यहाँ पे भी 100 नंबर की टर्म फाइंड कर लेते हैं, बट दोनों में सेम नोटेशन तो हम लोग नहीं ले सकते, दैट्स व्हाई आई विल यूज ए डैश 100, ओके, ए 100 एंड ओवर हियर ए 100 डैश। सो यू नो द फॉर्मूला गाइस, ए प्लस व्हाट, एन माइनस 1 इनटू डी, ओके। हियर सी गाइस, फर्स्ट टर्म इज व्हाट, ए 1, ओवर हियर 100 माइनस 1 एंड व्हाट इज डी, D is same, okay? So your value is A1 plus what? 99D. Okay, this is the value of your A100. Okay? Now this side A dash 100, the same formula we can use. A plus N minus 1 into D. But over here guys, your first term is A2 and over here 100 minus 1 D as it is, okay? So A2 plus 99D, that is the value of your A dash 100. Listen guys, again मैं repeat कर रहा हूँ, AP2 की 100 number term find करी, AP1 की find करी, AP2 की भी 100 number की term find करी, okay? क्यों find करी? Because यहाँ पे difference between their 100 term is 100. दोनों की जो 100 नंबर की टर्म है उसका अगर हम लोग डिफरेंस फाइंड करें तो वो 100 मिलेगा, ओके, ऐसा स्टेटमेंट में लिखा है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, यू जस्ट सी गाइस कि ए 100 मींस फर्स्ट टर्म की एपी, जो फर्स्ट एपी है बराबर उसकी 100 नंबर की टर्म माइनस द 100 नंबर टर्म ऑफ एपी 2 मींस ए डैश 100, और दोनों का जो डिफरेंस है दैट इज द 100, ओके, ये दोनों का जो डिफरेंस है वो 100 है, इसके लिए मैंने इसमें ए 100 फाइंड किया, ए डैश 100। नाउ यू जस्ट प्लेस द वैल्यू ऑफ ए 100 एंड ए डैश 100 इनटू दिस इक्वेशन, ओके। सो देयरफॉर यू जस्ट सी ए 100 ओवर हियर, ए 100 डैश ओवर हियर इज इक्वल टू 100, ओके, ए 100 की वैल्यू मैं यहां पे प्लेस करूंगा, ए डैश 100 की वैल्यू भी यहां पे प्लेस करेंगे, 100 एज इट इज। सो ए 100 इज व्हाट, A1 plus 99D and this side A2 plus 99D, okay? चलो इसको सॉल्व करते हैं, तो A1 plus 99D minus A2 and before the bracket if minus sign is there, बराबर you can change your sign in your bracket, okay? जो भी bracket में sign होती है उसको change कर दो, like minus plus is minus and 99D is equal to 100. So here plus and minus 99 D both cancel. So remaining is what? A1 minus A2 is equal to 100. गाइज ये कोई रिलेशन फॉर्म हुआ है, फर्स्ट टर्म ऑफ AP1 फर्स्ट टर्म ऑफ AP2 दोनों का डिफरेंस हुआ है 100, ओके। चलो नाउ एक्चुअली फोकस ऑन आर मेन थिंग्स दैट व्हाट वी हैव टू फाइंड इन दिस सम, के भाई डिफरेंस बिटवीन दैट 1000 टर्म जो है उसका डिफरेंस फाइंड करते हैं। चलो तो यू नो द फॉर्मूला, लाइक ओके, ए 1000 माइनस ए डैश 1000 इज इक्वल टू व्हाट, ये हम लोग को फाइंड करना है, बराबर ए 100 माइनस ए डैश 1000 सॉरी ए 1000 माइनस ए डैश 1000 इज इक्वल टू डैश, मींस इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना होगा। वेरी सिंपल गाइस, यू जस्ट सी, ये मैं निकाल देता हूं, नाउ दिस साइड ओवर हियर दिस साइड, व्हाट इज ए 1000 गाइस, ए 1000 मींस व्हाट, के अगर हम लोग फॉर्मूला प्लेस करें तो हमारे पास क्या होगा, A1 प्लस 999D, जैसे कि यहां पे था A1 प्लस 99D, जैसे 100 था तो A1 प्लस 99D, ओके। आप लोग यहां पे इसके ऊपर थोड़ा दिखाना पड़ेगा, यू हैव टू मेंशन दैट हाउ टू फाइंड ए 1000 एंड ए डैश 1000, ओके, मैं डायरेक्टली यहां पे लिख रहा हूं। सो A1 प्लस 999D एंड दिस साइड A2 प्लस 999D, ओके। नाउ A1 999D माइनस A2 माइनस प्लस माइनस 999D,
यू जस्ट प्लीज बी रिमेंबर के भाई बिफोर द ब्रैकेट नेगेटिव साइन इज देयर मीन्स एट दैट टाइम बी केयरफुल गाइस. ओके नाउ ट्रिपल 90 बोथ कैंसल सो रिमेनिंग इज ए वन माइनस ए टू. वट इज ए वन माइनस ए टू? ए वन माइनस ए टू की वैल्यू आप लोग ने पहले ही फाइंड कर चुके हैं आप लोग, तो इट्स 100. ओके सो इट मीन्स वॉट कि आप लोग जो फाइंड कर रहे थे कि 8000 माइनस ए डैस 1000 इन दोनों का जो डिफरेंस होगा दैट इज दी 100 गाइज. ओके आई होप कि आप लोग को क्लियर हो गया होगा. अगर आप लोग के पास 10 मीन्स 1000 की जगह पे 10000 भी दिया हो तब भी आप लोग का आंसर तो वही आएगा, बराबर कोई चेंजेस नहीं होगा. 10000 की जगह पे 100000 लिखा हो, कुछ भी लिखा हो, आप लोग का डिफरेंस यही रहेगा गाइस. ओके तो आई होप कि आप लोग को क्लियर हो गया होगा कि 12th नंबर सम कैसे करते हैं. ठीक है गाइस, चलो सो नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट सम दैट इज द 12th वन डन, 13 14 डन. ओके मूविंग टू द 15 नंबर सम. ओके चलो 15 नंबर सम यू जस्ट सी गाइस, लाइक 15 नंबर सम में क्या लिखा है, फॉर व्हाट वैल्यू ऑफ एन, फॉर व्हाट वैल्यू ऑफ एन ओके फॉर व्हाट वैल्यू ऑफ एन आर द एंड टर्म आर द एंड टर्म are the nth term of two APs like 63, 65, 67 and so on. Okay, and another AP is another AP is 3, 10, 17 and so on, parabol are equal. ओके गाइज इसका मीनिंग समझो, बाकी सम बहुत सिंपल है. ओके यू जस्ट सी गाइज के हियर फॉर व्हाट वैल्यू ऑफ एन मीन्स वी हैव टू फाइंड द एन इन दिस सम. ओके वी हैव टू फाइंड व्हाट, वी हैव टू फाइंड एन. एन फाइंड करना है वो तो पहले ही स्टेटमेंट में आप लोग देख रहे हो. ओके नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट स्टेटमेंट, आर द एंड टर्म ऑफ टू APs, मतलब हमारे पास दो AP है, वी हैव टू APs, फर्स्ट AP इज ओवर हियर 63, 65, 67 एंड सो ऑन एंड द सेकेंड AP इज 3, 10, 17 एंड सो ऑन, बट दोनों जो AP है उसकी जो एंड टर्म है वो इक्वल है. गेटिंग मी गाइस? ओके सो यू जस्ट सी AP1, वी हैव AP1, लाइक AP1 इज 63, 65, 67 and so on. Okay, and this side AP2, AP2 is what, 3, 10, 17 and so on. Okay, so here we have two AP, dono ki and term same hai. Okay, so first of all find the and term of your AP1 and AP2. In both the cases what you have to find guys, what we have to find and number term. So first of all here we have the first term like 63, D is what, 65 minus 63, so it's 2. Okay, same way this side, what is A, it's 3. What is D, it's 10 minus 3, so it's 7. Okay, getting me guys? Okay, now moving to the and term guys, and term kaise find kare, and number term. Okay, so and number term ke liye humare paas formula hai, that is an is equal to a plus n minus 1 into d. Okay, what is a? It's 63, n minus 1, actually n to hum log ko find karna hai, to humare paas kaise available hoga. Okay, what is d? D it's 2. Okay, so you just solve like 2 into this n, 2n and 2 ones are, it's 2. So 63 minus 2 guys, so it's 61 plus 2n. Okay, this is your AP1 ki and term. Okay, now over here main mention kar deta hu 1. Same way in this case hum log find karenge and term. Why and term find karni hai? Kyunki dono ki jo and term hai wo same hai. In both the cases your and term are same. Okay, so an 2 a plus n minus 1 into d again. What is the first term? It's 3, n minus 1 as it is. What is d?
डी इट्स 7, ओके. नाउ 3 प्लस 7 इनटू दिस एन 7 एन 7 वन्स आर इट्स 7. सो 3 माइनस 7 गाइस इट्स माइनस 4 प्लस 7 एन, ओके. सो दिस इज योर ए एंड 2 गाइस. हाँ, ये आप लोग का एंड टर्म जो है वो सेकेंड एपी का है, बराबर. सो ए एन 1 एंड ओवर हियर ए एन 2. अभी आप लोग जानते हो कि एंड टर्म ऑफ बोथ दी एपीज आर सेम. एंड टर्म ऑफ बोथ दी एपीज, बोथ दी एपीज आर सेम, बराबर. दोनों की जो एन नंबर की टर्म है वो सेम है. 61 प्लस 2n ओवर हियर 61 प्लस 2n एंड दिस साइड यू जस्ट सी गाइस माइनस 4 प्लस 7n, ओके. माइनस 4 प्लस 7n, ओके. सो 61 एंड माइनस 4 को ये साइड ले जाए तो इट्स प्लस 4, 7n एज इट इज, एंड 2n को ये साइड ले जाए तो माइनस 2n, ओके. सो 64 प्लस 1 इट्स 65 इज इक्वल टू 7n माइनस 2n, सो इट्स 5n, ओके. सो 65 अपॉन 5 इज इक्वल टू n. सो व्हाट इज योर आंसर गाइस? n इज इक्वल टू 13, ओके. 5 13 इज 65 गाइस. सो n की जो वैल्यू हम लोग को चाहिए थी दैट इज दी 13, ओके गाइस. आई होप के क्लियर हो गया होगा कि क्या करना है. एकदम सिंपल सम था, ओके गाइस. चलो, सो नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट सम. ओके, मूविंग टू 16 नंबर सम. 16 नंबर सम आप लोग देखो गाइस, दिस वन इज वेरी सिंपल गाइस. डिटरमाइन द एपी. व्हाट वी हैव टू फाइंड? डिटरमाइन मींस वी हैव टू डिटरमाइन द एपी, ओके. डिटरमाइन द एपी हुज थर्ड नंबर टर्म इज 16 and seventh term exceeds its fifth term by fifth number term by 12. देखो गाइस, बहुत सिंपल है ये सब. आप लोग एक बार देखोगे तो आप लोग को क्लियर हो जाएगा कि डिटरमाइन द एपी हुज थर्ड टर्म मींस यू जस्ट सी थर्ड टर्म इज 16, ओके. सो इट मीन्स वॉट के मैं यहां पे लिख देता हूं गाइस, सॉरी. थर्ड नंबर टर्म इज 16, ओके. थर्ड टर्म मीन्स वॉट गाइस? A3 इज इक्वल टू 16, ओके. इट मीन्स वॉट? A3 की जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं? A+2D इज इक्वल टू 16, ओके. दिस इज योर वॉट? फर्स्ट इक्वेशन. ये आप लोग का फर्स्ट इक्वेशन हो गया बिकॉज एक स्टेटमेंट गिवन था थर्ड टर्म इज 16, तो इसके ऊपर से हम लोग ने एक इक्वेशन फॉर्म कर लिया, बराबर. नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट स्टेटमेंट लाइक द सेवेंथ नंबर की जो टर्म है एक्सीड्स इट्स फिफ्थ नंबर टर्म बाय 12, ओके. सेवेंथ नंबर टर्म मीन्स वॉट गाइज? A7, ओके. एक्सिट की जगह पे इक्वल लिख देता हूं. फिफ्थ टर्म मीन्स A5 बाई 12 मीन्स प्लस 12, ओके. सो क्या करेंगे? A7 की जगह पे मैं क्या लिख सकता हूं? A+6D एंड A5 की जगह पे मैं लिख सकता हूं A+4D+12, ओके गाइज. A एंड A बोथ कैंसल, सो रिमेनिंग इज 6D इज इक्वल टू 4D प्लस 12. अभी ये 4D को हम लोग ये साइड ले आए तो क्या बनेगा गाइस? 6D माइनस 4D इज इक्वल टू 12, ओके. सो 6D माइनस 4D इट्स 2D इज इक्वल टू 12 गाइस, ओके. सो हियर D इज इक्वल टू व्हाट? 12 अपॉन 2, सो D इज इक्वल टू गाइस 6, ओके. बट हियर वी हैव ओनली द वैल्यू ऑफ D एंड वी हैव टू फाइंड और वी हैव टू डिटरमाइन द एपी ना. तो एपी कैसे डिटरमाइन करें गाइस? फोकस ऑन दी लास्ट थिंग, बराबर. कि हम लोग को तो एपी चाहिए एंड यू नो दी जनरल फॉर्म ऑफ एपी. जनरल फॉर्म
ऑफ एन ए पी. यू नो गाइज, इट्स फर्स्ट इज ए, देन ए प्लस डी, देन ए प्लस टू डी, ए प्लस थ्री डी एंड सो ऑन. Okay, so here in order to find this AP, we want or we require two values, like one is A and the second one is D. Here we have the value of D. Now move to value A. Means how to find the value of A, guys. So you just place or means कैसे find करें. तो D की value आप लोग ये equation में place कर सकते हो, तो आप लोग को A की value मिल सकती है. बराबर, ये equation किसके काम की, means किस काम का. तो you just see के D की value आप लोग ये equation में place करो, you will get the value of A. ओके, सो नाउ यहां पे मैं स्टेटमेंट लिख रहा हूं, लाइक वैल्यू ऑफ डी. ओके, वैल्यू ऑफ डी पुट इन इक्वेशन नंबर, पुट इन इक्वेशन नंबर वन. सो वी गेट, व्हाट वी गेट, यू जस्ट सी, ए प्लस टू डी इज इक्वल टू 16, ए प्लस टू डी इज इक्वल टू 16. हियर द वैल्यू ऑफ ए एज इट इज 2d. तो 2 इंटू 6 इज इक्वल टू 16. सो ए, देयरफॉर साइन इज नेसेसरी गाइस. 6 टू इज 12 इज इक्वल टू 16. 12 शिफ्टेड टू राइट हैंड साइड, सो वी विल गेट 16 माइनस 12. सो 16 माइनस 12 इट्स 4 गाइस. ओके, 16 माइनस 12 करें तो वी विल गेट 4. ओके, सो वैल्यू ऑफ ए इज 4, डी इज 6. यू जस्ट प्लेस ऑल द वैल्यूज इन दिस मींस जनरल फॉर्म. सो हियर वैल्यू ऑफ ए इट्स 4. Okay, and here 4. What is D? D it's 6, guys. Again 4 plus 2 into 6. Again 4 plus 3 into 6 and so on. Okay, so therefore 4, 6 plus 4, 10. 6 2s are 12 plus 4. 12 plus 4 is 16. 6 3s are 18 plus 4. So it's 22 and so on. So this is your guys AP. जो आप लोग को ये सब में मांगा था वो एपी आप लोग का हो गया. बराबर, चलो. सो नाउ गाइज, यहाँ पे हम लोग आज इतना ही रखते हैं. बराबर बराबर, आज हम लोग यहाँ पे इतना ही मीन स्टॉप कर रहे हैं यहाँ पे. नाउ वी विल कंटिन्यू इन आवर नेक्स्ट लेक्चर. आई होप कि आप लोग को ये सब सम्स एकदम क्लियर हो रहे हैं. बराबर, जैसे आज जितने भी सम्स किए 11 से लेके 16 तक, उसमें 13 14 ऑलरेडी हम लोग कर चुके हैं. तो 11 से लेके ये 16 सम्स जो है गाइज, एक बार आप लोग घर पर भी प्रैक्टिस करना, ठीक है. बराबर, ओके. सो नाउ टुडे वी आर गोइंग टू वाइंड अप ओवर हियर. वी विल मीट यू इन आवर नेक्स्ट लेक्चर. ओके गाइज, सो बाय ऑल ऑफ यू, हैव अ नाइस डे एंड थैंक यू.